This topic is progestins. Progestins are the derivatives of natural progesterones. Okay? And what is progesterone? Progesterone is female gonadal hormones, just like estrogens. Okay? So today's topic is progestins and antiprogestins. So we will discuss the classification of synthetic or natural progesterone. Okay? Describe the mechanism of action of progesterone, pharmacological actions and side effects, and mechanism of action and clinical indication of antiprogestins. Okay? Achha. As you all know that progesterones are steroidal in nature, just like estrogen. Okay? That derive from cholesterol. Okay? Natural progesterone have 21 carbon esteroids and derive from cholesterol. And main sources are in female corpus luteum, placenta and adrenal cortex in both sexes. And small quantity also releases by testes. But role in progesterone, role of progesterone in males are unknown. Okay? Achha. Estrogen, as you all know that estrogen causing proliferative endometrium. Yani, estrogen causing proliferation of the endometrium. Okay? And progesterone causing secretory changes within that proliferative endometrium. And that favoring the or favoring the maintenance of pregnancy या implanted जो zygote है उसको maintain रखता है वहां पे, ठीक है, security changes वहां पे रखता है, maintain the pregnancy, ठीक है, यानी कि ये favor करता है pregnancy को. अच्छा, natural progestins जो होते हैं वो progesterone है, secreted by the corpus luteum है, placenta and adrenal cortex in both sexes में adrenal cortex, ठीक है. Progesterone release जो है वो also controlled by higher जो hypothalamus and interior pituitary. Hypothalamus releases GnRH hormone that act on interior pituitary in response to GnRH hormones. FSH-LH releases, ठीक है, from interior pituitary. FSH act on ovaries to causing the Graafian follicles maturations and LH causing ovulation. And after ovulation, corpus luteum will form. And corpus luteum then releases the progesterone. So during the menstrual cycle, the luteal phase, the progesterone level will be high. Okay? Or there is also a negative feedback mechanism. The progesterone jo hai, inhibited the LH release from the interior pituitary. Achha. Ab hamare paas progesterone available preparations kaun si hai? Progesterones ke hamare paas natural progesterones and synthetic progestins. Okay? Achha, synthetic progestins are further divided into jo progesterol derivatives hai, that have a 21 carbon steroidal in nature and 19 non-testosterol derivative that have ethyl carbon steroidal structure. Okay? Synthetic steroids jo hai, wo further divided into progesterol derivatives that typical to similar to progesterol having 21 carbon steroidal structure. And other one is 19 nor testosterone derivative that have an 18 carbon steroidal structure. Okay, progesterone derivatives are synthetic progestin. Mein jo progesterone derivatives are pure progestins. They have weaker anti-ovulatory effect. Okay, weaker anti-ovulatory effect. That's why it cannot be used for contraceptive purpose. ठीक है, ये वीकर एंटी ओवुलेटरी एक्शन की वजह से इसको हम ओवुल कॉन्ट्रासेप्टिव पर्पस के लिए यूज नहीं कर सकते. बट इट कैन बी यूज इन एडजुवेंट विद एस्ट्रोजन फॉर हार्मोनल रिप्लेसमेंट थेरेपी. ठीक है, इन एडजुवेंट विद एस्ट्रोजन फॉर हार्मोनल रिप्लेसमेंट थेरेपी, बट एज अ सोल एजेंट फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ थ्रेटेंड अबॉर्शंस एंड एंडोमेट्रियोसिस. ठीक है, अच्छा, रोल इन एंडोमेट्रियोसिस. रोल ऑफ एंडोमेट्रोसिस ऑफ प्रोजेस्ट्रॉन ये भी है कि प्रोजेस्ट्रॉन जो है बिसाइड ऑफ मेंटेनिंग द प्रेगनेंसी, हेल्पफुल इन मेंटेनिंग द प्रेगनेंसी बाय सिक्योरिटी चेंजेस इन एंडोमेट्रियम, इट आल्सो हैव
एंटेगोनाइज द एंटी पॉलिफ्रेटिव एक्टिविटी ऑफ एस्ट्रोजन. वो कैसे करता है? बाय डिक्रीजिंग द एस्ट्रोजेनिक रिसेप्टर एक्सप्रेशन ओवर द एंडोमेट्रियम. ठीक है, वो डायरेक्टली भी करता है. जो पीआर जो प्रोजेस्टेरोन रिसेप्टर्स ए आइसो जो फॉर्म्स होती हैं वो डायरेक्टली भी एंटी प्रोलिफरेटिव इफेक्ट्स रखते हैं. बट बिसाइड ऑफ दैट ये डिक्रीजेस द एक्सप्रेशन ऑफ एस्ट्रोजन रिसेप्टर ओवर द एंडोमेट्रियम. सो एस्ट्रोजन की जो प्रोलिफरेटिव एक्टिविटी विल बी डिक्रीजेस. ठीक है, तो एंडोमेट्रियम कार्सिनोमा एंड एंडोमेट्रियम हाइपरप्लेजिया में. ठीक है, और इवन इन केस ऑफ एंडोमेट्रियम कार्सिनोमा वी कैन गिव सिंथेटिक प्रोजेस्टेंस. ठीक है, ये बात समझ में आई? के व्हाई वी गिव प्रोजेस्टेरोन इन एंडोमेट्रोसिस? ठीक है, बिकॉज ऑफ इट्स एंटी प्रोलिफरेटिव एक्टिविटी. It beside of antiproliferative activity, in addition to that, it also inhibiting the angiogenesis. यानि कि angiogenesis within the endometrium में वो angiogenesis को भी inhibit करता है. Beside of decreasing the expression of estrogenic receptors, in addition to that, it also have inhibiting the inhibitory effects of angiogenesis of endometrium. यानि कि new vessels की formations को रोकता है. ठीक है, अनदर डेरिवेटिव इज 19 नॉट टेस्टोस्टेरोन डेरिवेटिव दैट हैव 18 कार्बन स्ट्राइडल स्ट्रक्चर. बट ठीक है, अब इसमें तो एंटी प्रोजेस्टेरोन एक्टिविटी होती है, दैट्स व्हाई वी कैन यूज वी कैन गिव इन एंडोमेट्रोसिस और एंडोमेट्रियल हाइपरप्लासिया एंड एंडोमेट्रियल कार्सिनोमा. बट जो 19 नॉट टेस्टोस्टेरोन डेरिवेटिव हैव वीक एस्ट्रोजेनिक एक्टिविटी, बट इट हैव पोटेंट एंटी ओव्यूलेटरी इफेक्ट. Potent anti-ovulatory effect, यानी कि ये जो negative feedback mechanism by negative feedback mechanism strongly inhibiting the LH surge, LH levels को anterior pituitary से decrease करवाता है. That's why हम इसको contraceptive purpose के लिए भी दे सकते हैं. ठीक है, non-testosterone derivatives can be used as contraceptive derivative purpose के लिए use कर सकते हैं. ठीक है, ये बात समझ में आई? कि progesterone derivative usually used for hormonal replacement therapy or maintaining of pregnancy. ठीक है, जैसे थर्टन abortions को देते हैं endometriosis में and endometrial hyperplasia में. But non-testosterone derivative have potent anti-ovulatory effects, so use mainly in contraceptive purpose के लिए. ठीक है, जैसे norgestimate है, disogestrel वगैरह. ठीक है, and besides of weak estrogenic effects or progesterone effects, it also have androgenic side effects. एंडोजेनिक इफेक्ट्स, सो जो नॉन टेस्टोस्टेरोन डेरिवेटिव में है उसपे एंडोजेनिक साइड इफेक्ट जो है मोस्टली रिलेटेड टू दिस डेरिवेटिव. ठीक है, अब इसमें आती कौन कौन सी ड्रग्स है अब देखते हैं. ठीक है, अब प्रोजेस्टेरोन डेरिवेटिव्स. अच्छा, एक और चीज मैं बताना भूल गई, नेचुरल जो प्रोजेस्टेरोन्स है, नेचुरल प्रोजेस्टेरोन्स जस्ट लाइक नेचुरल एस्ट्रोजेंस की तरह हैव एक्सटेंसिव फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म. So natural progesterone cannot be given by oral, but micronized form can be given orally. ठीक है, natural progesterone का extensive first pass metabolism होता है, short half life है, but micronized preparation can be given orally. ठीक है, और synthetic both हम orally and parenteral preparations यानी कि IM preparations भी हम दे सकते हैं, but जो injection है वो oily solutions में हम इसका vehicle use करते हैं as a vehicle. ठीक है, अच्छा, प्रोजेस्टेरोन डेरिवेटिव्स. अब हम सिंथेटिक प्रोजेस्टेंस में आते हैं. प्रोजेस्टेरोन डेरिवेटिव्स में हमारे पास है मिड्रोक्सी प्रोजेस्टेरोन एसिटेट है, हाइड्रोक्सी प्रोजेस्टेरोन है. ठीक है, मिजेस्ट्रॉल है. और नॉन टेस्टोस्टेरोन डेरिवेटिव्स में जो ओल्डर वन है वो लेवोनोर्जेस्ट्रल, जो आपके इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव्स के लिए यूज भी कर सकते हैं, नॉन एथिंड्रॉन भी यूज कर सकते हैं. ठीक है, और नेवर कंपाउंड दैट डज नॉट हैविंग एनी एनाबॉलिक इफेक्ट्स, ना इसमें कोई एंडोजेनिक साइड इफेक्ट्स नहीं होते क्योंकि ये नो डज नॉट हैव एनी एंडोजेनिक इफेक्ट्स. ठीक है, ओल्डर वन हैव मोर पावरफुल एंडोजेनिक इफेक्ट्स, सो मोस्टली एसोसिएटेड विद एंडोजेनिक साइड इफेक्ट्स, यानी कि हिर्सुटिज्म है, हॉर्सनेस ऑफ वॉइस है, इंक्रीज हेयर हेयर जो है वो डेवलपमेंट करवा देगा,
फीमेल पेशेंट्स में. तो नॉन टेस्टोस्टेरोन जो ओल्डर जो न्यूअर डेरिवेटिव्स है लेकिंग एनी एंड्रोजेनिक इफेक्ट्स. यस बेटा आपको रिमेम्बर करनी पड़ेगी. ठीक है, ये तो आपने मेरे ख्याल से उसमें भी पढ़ी है, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स पे भी आपने ना, लेवोनर्जेस्ट्रॉल है जैसे कॉन्ट्रासेप्टिव्स वाली है, नॉरजेस्टिमेट है, ये सब चीजें तो आप उसमें भी पढ़ चुके. ठीक है, अच्छा अच्छा एक चीज एक और यहाँ पे मैं कर रही हूँ दोबारा से, कि न्यूअर कंपाउंड ऑफ न्यूर डेरिवेटिव्स ऑफ नॉर टेस्टोस्टेरोन जो है नो हैविंग नो एंड्रोजेनिक साइड इफेक्ट, नो साइड इफेक्ट यानी कि एक्शंस नहीं होते तो कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते. ठीक है, उसके नो एनी एंड्रोजेनिक साइड इफेक्ट्स, बट जो ओल्डर कंपाउंड है ठीक है उस पर एंड्रोजेनिक इफेक्ट्स होते हैं तो एंड्रोजेनिक साइड इफेक्ट्स लग सकता है. ठीक है, इवन प्रोजेस्टेरोन एनालॉग जो है जो डेरिवेटिव्स हैं वो भी हमारे पास एंड्रोजेनिक इफेक्ट्स रख सकते हैं, तो वो भी हमारे पास एंड्रोजेनिक साइड इफेक्ट्स रखेगा. ठीक है, अगर मैं एन में बीसी कुछ डालूंगी तो उसमें आपको पता चलेगा. यस प्रोजेस्टेरोन डेरिवेटिव जो एनालॉग्स है उसमें एस्ट्रोजेनिक इफेक्ट एक्टिविटी नहीं होती. ठीक है, उसमें कोई जो क्योंकि हमारे पास जो टेस्टोस्टेरोन डेरिवेटिव्स है उसमें एस्ट्रोजेनिक एक्टिविटी होती है, वो आपके पास एस्ट्रोजेनिक एक्टिविटी को एंटागोनाइज नहीं कर पाता, इस वजह से हम उसको नहीं देते, नॉन टेस्टोस्टेरोन डेरिवेटिव्स को नहीं देते, बट सुपीरियर रखते हैं हम प्रोजेस्टेरोन डेरिवेटिव्स को. ठीक है, आगे चलते हैं. सो प्रोजेस्टेरोन एनालॉग कैन बी यूज इन हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी थ्रेटन अबॉर्शन एंड एंडोमेट्रोसिस, बट नॉन टेस्टोस्टेरोन डेरिवेटिव्स मोस्टली यूज फॉर कॉन्ट्रासेप्टिव पर्पस. ठीक है, अच्छा जस्ट लाइक एस्ट्रोजन, एस्ट्रोजन रिसेप्टर्स जो है प्रोजेस्टेरोन रिसेप्टर्स आर इंटर सेलुलर और इंटर न्यूक्लियर रिसेप्टर्स है, टू डिवाइडेड इंटू टू आइसोफॉर्म्स ए एंड बी. ठीक है, डिफरेंस इसकी एक्सप्रेशंस होती है यूट्रस में है, ओवरी सीएनएस में है, इम्यून सेल्स में है. ठीक है, अच्छा मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है कि दो आइसोमर कंपाउंड्स है ए एंड बी. ठीक है, ए का मोस्टली बोलते हैं कि वो एंटी पॉलीफेटिव एक्टिविटी एंड नेगेटिव उसका इफेक्ट होते हैं. ठीक है, बिसाइड ऑफ आइसोफॉर्म ठीक है प्रोजेस्टेरोन एंटर विद इन दी सेल. ठीक है, आपके पास ये जो है प्रोजेस्टेरोन जो है ये हीट शॉक प्रोटीन जो है इस पे जो नॉर्मली जो है वो बाइंड इन बाइंड फॉर्म में रहती है इनएक्टिव स्टेज में. ठीक है, जैसे ही हमारे पास प्रोस्टाग्लैंडिन जो है प्रोजेस्टेरोन जो है बाइंड विद प्रोजेस्टेरोन रिसेप्टर्स. ठीक है, जो हीट शॉक प्रोटीन्स है वो डिटैच हो जाएगी फ्रॉम प्रोजेस्टेरोन रिसेप्टर्स में. ठीक है, इनएक्टिव स्टेज से वो कन्फर्मेशन चेंजेस होगी एंड देन एक्टिवेशन हो जाएगी. ठीक है, कन्फर्मेशन चेंजेस हुई, कॉम्प्लेक्स बना. ठीक है, इस प्रोजेस्टेरोन एंड प्रोजेस्टेरोन रिसेप्टर्स का देन कन्फर्मेशन आफ्टर कन्फर्मेशन चेंजेस डाइमराइजेशन होगी, यानी कि दो आइसोफॉर्म जो है वो आपस में मिलके दो कॉम्प्लेक्स जो है वो आपस में डाइमराइज कर लेंगे. ठीक है, डाइमर बना लेंगे, देन वो आपके पास जो सिलेक्टिव प्रोजेस्टेरोन रिस्पॉन्स एलिमेंट्स है बाइंड विद दैट प्रोजेस्टेरोन रिस्पॉन्स एलिमेंट इन एसोसिएशन विद को एक्टिवेटर. ठीक है, डिफरेंट को एक्टिवेटर्स होते हैं, इन एसोसिएशन विद दैट को एक्टिवेटर जो है वो जेनेटिक जो है टारगेट जीन्स में ट्रांसक्रिप्शन को इंक्रीज करवाती है. ठीक है, तो क्या है बाइंड विद न्यूक्लियर रिसेप्टर, आइदर फॉर्म ए है, फॉर्म प्रोजेस्टेरोन रिसेप्टर आइसोफॉर्म ए है और बी है. ठीक है, देन डाइमराइजेशन और कन्फर्मेशन चेंजेस आएंगे, यानी कि दो आइसोफॉर्म जो है वो आपस में आइदर होमोडाइमर या हेट्रोडाइमर बनेंगे. ठीक है, देन बाइंड विद प्रोजेस्टेरोन रिसेप्टर एलिमेंट्स. ठीक है, एंड देन जो वहां पे रिक्रूटमेंट होंगी अदर को एक्टिवेटर्स की, एंड देन इन एसोसिएशन विद को एक्टिवेटर इट कॉज इंक्रीज ट्रांसक्रिप्शन ऑफ टारगेट जीन्स. ये बात समझ में आई, वही सिंपल वही मैकेनिज्म है जैसे स्टेरॉइडल ड्रग्स का होता है, वही सिमिलर मैकेनिज्म है. ठीक है, बाइंड विद इंटरल्यूकिन रिसेप्टर्स, देन उसमें कंफर्मेशन चेंजेस यानी कि एक्टिवेशन होगी. ठीक है, फिर उसके बाद वो ट्रांसक्रिप्शन को डायरेक्टली एक्टिवेट नहीं कर पाएगा, वो को इन एसोसिएशन विद को एक्टिवेटर्स, उसको किसी और को चाहिए होगा जरूरी. ठीक है, अब ये मैकेनिज्म एक्शन होगा, क्लासिफिकेशन हो गई, अब फार्माकोलॉजिकल या फिजियोलॉजिकल इफेक्ट ऑफ प्रोजेस्टेरोन.
स्लाइड बेटा? दिस वन बेटा? फिजियोलॉजिकल एंड फार्माकोलॉजिकल फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट्स ऑफ द प्रोजेस्टेरोन। ठीक है, अब यूट्रस में इसका क्या इफेक्ट होता है? यूट्रस में ऑलरेडी टोल्ड यू दैट इट कॉजे सिक्योरिटी चेंजेस इन द एंडोमेट्रियम, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। ओके, ये वाली ठीक है। फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट्स है कि प्रोजेस्टेरोन कॉजिंग सिक्योरिटी चेंजेस विद इन द एंड्रोमीट्रियम। ठीक है, सिक्योरिटी चेंजेस यानी कि आपके पास जो भी इम्प्लांटेड जो है, जो जाइगोट है, वो वहां पे अच्छी तरीके से ग्रो कर सके, फेवर यानी कि प्रेगनेंसी को फेवर करता है। प्रोजेस्टेरोन फेवर प्रेगनेंसी, ठीक है, बाय प्रिवेंटिंग एंडोमीट्रियम शेडिंग। ठीक है, और सिक्योरिटी चेंजेस भी करता है, मोर फेवरेबल एनवायरमेंट फॉर जाइगोट बनाता है। इसके अलावा रिड्यूसिंग द यूट्राइन मोर्टेलिटी, मतलब यानी कि उसकी कॉन्ट्रेक्शंस को डिक्रीज कर पाता है। ऑल्सो इनहिबिटिंग द सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी अगेंस्ट द फीटस, यानी कि मोस्टली मोस्ट ये भी हो सकता है कि फीमेल पेशेंट्स में कि फीटस को एज अ फॉरन बॉडी लेके उसमें इम्यूनोलॉजिकल रिएक्शंस भी स्टार्ट हो सकते हैं। सो प्रोजेस्टेरोन ऑल्सो इनहिबिटिंग द सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी अगेंस्ट द फीटस, ठीक है, टुवर्ड्स द फीटस। तो सेवरल इफेक्ट्स है जिसकी वजह से ये फेवर करता है प्रेगनेंसी को। ठीक है, फर्स्ट वन इज प्रिवेंटिंग एंडोमेट्रियम शेडिंग, सिक्योरिटी चेंजेस करवाएगा, रिड्यूसिंग द यूट्राइन कॉन्ट्रेक्शन, कॉन्ट्रेक्शन को डिक्रीज करवाएगा। ऑल्सो इनहिबिटिंग द इम्यूनोलॉजिकल रिएक्शन टुवर्ड्स द फीटस, यानी कि इनहिबिटिंग द सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी। ठीक है, इनहिबिटिंग द सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी अगेंस्ट द फीटस। ठीक है, अच्छा, अभी ये तो यूटरस और फीटस की बात होगी कि मेंटेन करेगा प्रेगनेंसी को, दैट्स व्हाई हम थ्रेट एंड अबॉर्शन पे पहले देंगे। एंडोमीट्रियम में भी ये सिक्योरिटी चेंजेस और एंटी पॉलीफेटिव एक्टिविटी रखता है, सो दैट्स व्हाई वी कैन गिव इन केस ऑफ एंडोमेट्रोसिस एंड एंडोमीट्रियम कार्सिनोमा। ठीक है, अब एंटी ओवुलेटरी इफेक्ट जो है वो मोस्टली क्यों होता है कि ये एट पिट्यूटरी लेवल इट रिड्यूसिंग द एलएस सेक्रेशन, so LS level will be decreases, so ovulation will be inhibited, ठीक है? And apart from that, anti-ovulatory effects जो है वो progesterone जो है वो thicken कर देगा cervical secretions को, ठीक है? Cervical secretion will be more viscid, यानी कि more viscous हो जाएगा, thicken हो जाएगा, जिसकी वजह से penetrations of sperm through the cervical secretion will be inhibited. So both of for both of these effects, yani ki cervical secretions ke effects ki wajah se and that at pituitary level ke effects ki wajah se hum isko as a contraceptive use karte hain. theek hai, kisi cheez kya hai ki वैसे female mein agar dekha jaye to progesterone jo hai normal reproductive age mein hamare paas cns mein sedation karwata hai. theek hai, jo natural jo progesterone hai wo zyada sedation karwate hain ki sleep patterns ko normalize rakhta hai. ठीक है, रिस्पायरेटरी सेंटर्स में वो स्टिमुलेट करवाता है रिस्पायरेटरी सेंटर को और रिस्पायरेशन विल बी स्टिमुलेटेड. ठीक है, टेम्परेचर जो है स्लाइटली इंक्रीज हो सकता है. ठीक है, इसके अलावा ब्रेस्ट में जो है वो एसएनआई प्रोलिफरेशन ऑफ एसएनआई करवाता है, यानी कि डक्टल सिस्टम स्टिमुलेट करवा रहा था एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन क्या करवा रहा है एसएनआई, एसएनआई की ग्रोथ करवा रहा है. बट दूसरी चीज क्या है कि प्रोजेस्टेरोन जो है कैन बी यूज फॉर सप्रेशन ऑफ पोस्टपार्टम लैक्टेशन, यानी कि अगर स्टिल बॉर्न है किसी की हिस्ट्री ऑफ स्टिल बॉर्न है तो उसमें उन केसेस में क्या होता है कि लैक्टेशन को हमने स्टॉप करवाना होता है, तो उसमें हम प्रोजेस्टेरोन सप्लीमेंट उन पेशेंट्स को दे सकते हैं. प्रोजेस्टेरोन सप्लीमेंट्स क्या करेंगे कि वो बिसाइड कि वो बेशक वो ऐसे नए डेवलपमेंट करवाते हैं थ्रू आउट द प्रेगनेंसी और बट आफ्टर जैसी प्रेगनेंसी जो टर्मिनेट होती है, ठीक है, तो प्रोजेस्टेरोन लेवल विल बी डिक्रीजेस. ठीक है, तो हमारे पास प्रोलैक्टिन लेवल जो है वो इंक्रीज हो जाएगा, प्रोलैक्टिन लेवल इंक्रीज होगा देन वो लेट डाउन और ऑक्सीटॉक्सिन रिलीज कर पाएगा, देन अलग से मिल्क प्रोडक्शन होगी. ठीक है, वो अलग रिस्पॉन्स है. तो प्रोजेस्टेरोन जो है वो हम कैन बी यूज फॉर द सप्रेशन ऑफ पोस्टपार्टम लैक्टेशन. वो कैसे करेगा कि प्रोजेस्टेरोन जो है
वो अगर हम सप्लीमेंट देंगे उन पेशेंट्स को सिंथेटिक प्रोजेस्टिंस जो पोटेंट वाली है, तो वो क्या करेगा, वो प्रोलैक्टिन लेवल्स को डिक्रीज करवाएगा, ठीक है, यानी कि पिट्यूटरी से वो प्रोलैक्टिन लेवल वे भी डिक्रीजेस, ठीक है, तो हमारे पास सप्रेशन ऑफ पोस्टपार्टम लैक्टेशन हो जाए, सही है। अच्छा, जो नेचुरल प्रोजेस्टेरोन है डज नॉट अफेक्ट ऑन ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म और आपके लिपिड मेटाबॉलिज्म में भी उसका कोई इफेक्ट नहीं होता, बट जो सिंथेटिक प्रोजेस्टिंस है, ठीक है, वो इम्पेयर ग्लूकोज टॉलरेंस करवा सकता है, तो सिंथेटिक प्रोजेस्टिंस जो है शुड अवॉइड इट इन डायबिटिक फीमेल पेशेंट। अगर कॉन्ट्रासेप्टिव पर्पज के लिए ले रहे हैं तो हमने इस्ट्रोजन सप्लीमेंट्स को अवॉइड करेंगे, मतलब वो प्रोजेस्टेरोन सप्लीमेंट जिसपे स्ट्रॉन्गली पोटेंट इफेक्ट्स होगा उसको हम अवॉइड करेंगे। अच्छा, पोस्टपार्टम लैक्टेशन सेपरेशन ये होती है कि हमने अगर स्टिल बॉर्न है, ठीक है, स्टिल बॉर्न है तो उसमें हमने लैक्टेशन को स्टॉप करवाना है, ये पता है कॉन्सेप्ट, ठीक है। उसमें जो है नॉर्मली क्या होता है कि एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरॉन एक साथ काम करता है और ब्रेस्ट को प्रिपेयर करवाता है फॉर मिल्क प्रोडक्शन की, ठीक है, थ्रू आउट प्रेगनेंसी वो दोनों यही करते हैं, एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरॉन, ठीक है। अब प्लेसेंटा प्रोजेस्टेरॉन रिलीज कर रहा है, ठीक है, प्लेसेंटा जैसे ही बॉडी से चला गया, प्लेसेंटा जैसे ही बॉडी से चला गया, ठीक है, प्रोजेस्टेरॉन लेवल विल बी डिक्रीजेस, ठीक है, जो नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म जो पिट्यूटरी की तरफ जा रहा था, प्रोलैक्टिन लेवल्स जो सप्रेस थे वो डिक्रीज हो गया, ठीक है, वो शट डाउन हो गया, देन प्रोलैक्टिन लेवल विल बी इंक्रीजेस, ठीक है, प्रोलैक्टिन लेवल्स विल बी इंक्रीजेस, तो मिल्क प्रोडक्शन शुरू हो जाती है आफ्टर जस्ट आफ्टर डिलीवरी। सो बाय गिविंग प्रोजेस्टेरॉन एज अ सप्लीमेंट, ठीक है, तो हम प्रोजेस्टेरॉन लेवल्स को वहीं पे मेंटेन रख रहे हैं, ठीक है, प्रोजेस्टेरॉन लेवल विल बी वैसे ही रहेगा जो प्रेगनेंसी के उसमें स्टेज में था, ठीक है, तो प्रोलैक्टिन लेवल विल बी इनहिबिटेड रहेगा, क्योंकि प्रोलैक्टिन को इनहिबिट कर रहा था हमारे नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म के थ्रू, थ्रू आउट प्रेगनेंसी कौन कर रहा था, प्रोजेस्टेरॉन एंड एस्ट्रोजन, ठीक है, तो हम प्रोजेस्टेरॉन देंगे तो नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म जो है वो इनहिबिट हो जाएगा, ठीक है, ये समझ में आ गया बेटा, ठीक है, आप आगे चलते हैं। अच्छा, अब नेचुरल प्रोजेस्टेरॉन जो है, अच्छा हाउ लॉन्ग, क्योंकि ये जो है हमने अगर 2 वीक्स के लिए भी दे दिया, ठीक है, अगर हमने, क्योंकि बोलते हैं ना कि अगर 2 वीक्स के लिए अगर हमने फीटस को मतलब इन्फेंट को मां से अलग किया, ठीक है, अगर न्यू बॉर्न को, तो फिर क्या होगा कि वो रिफ्लेक्स नहीं पड़ेगा, तो हमारे पास प्रोलैक्टिन सेक्रेशंस नहीं हो पाएगी, ऑक्सीटॉक्सिन रिफ्लेक्स जो है वो नहीं हो पाएगा, तो विद इन 2 to 3 वीक्स, ठीक है, वो आपके मिल्क प्रोडक्शन जो है वो आराम से इनहिबिट हो जाए 2 to 3 वीक्स, ठीक है, ये पेशेंट टू पेशेंट वेरिएशन होती है, ठीक है। अच्छा, अब है, अच्छा, नेचुरल प्रोजेस्टेरॉन ऑलरेडी टोल्ड यू दैट कैन नॉट बी गिवन ओरली बिकॉज अंडरगोस एक्सटेंसिव फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म, बस अगर हमने देना हमने माइक्रोनाइज प्रिपरेशंस के फॉर्म में देंगे, ठीक है। अच्छा, मोस्टली जो प्रोजेस्टेरॉन प्रिपरेशंस अवेलेबल आईएम ऑयली रिपोर्ट प्रिपरेशंस में अवेलेबल है, ताकि रिपोर्ट प्रिपरेशंस यानी कि स्लोली स्लोली वहां से रिलीज होता रहे, ठीक है। अच्छा, शॉर्टर हाफ लाइफ होती है, ठीक है, और सर्कुलेट होती है बॉडी में, ठीक है, ये स्ट्राइडल इन नेचर है, ठीक है, करेगी विद प्लाज्मा प्रोटीन जस्ट लाइक एस्ट्रोजेंस की तरह, एंड प्राइमरीली ये एल्बुमिन एंड कोलेस्ट्रॉल बाइंडिंग प्रोटीन से बाइंड, ठीक है, बाइंड विद एल्बुमिन एंड कोलेस्ट्रॉल बाइंडिंग प्रोटीन, ठीक है, फेज 1 एंड फेज 2 दोनों मेटाबॉलिज्म होता है, ठीक है, जो प्रोजेस्टेरॉन है रिड्यूस टू वही जो प्रेगनेनोलॉल है डायोल है उस पे रिड्यूस हो जाएगी, एंड देन सब्सिक्वेंट उसमें कंजुगेशन रिएक्शंस होगी विद ग्लूकोनिक एसिड एंड सल्फेट, और वो मेटाबोलाइट देन एक्सक्रीट आउट होगी यूरिन से एंड बाइल से, ठीक है, ये मोस्टली नेचुरल प्रोजेस्टेरॉन का है, ठीक है, फेज 1 रिएक्शन होगा रिडक्शन एंड देन वो कंजुगेशन रिएक्शन होगी विद ग्लूकोनिक एसिड एंड सल्फेट, एंड देन वो विच जो कंजुगेशन फॉर्म है एक्सक्रीटेड आउट इन यूरिन। बट जो सिंथेटिक प्रोजेस्टेंस है, जो प्रोजेस्टेरॉन डेरिवेटिव्स हैं एंड जो नॉन टेस्टोस्टेरॉन डेरिवेटिव्स है, वो हम ओरली एक्टिव भी है, ओरली भी दे सकते हैं, ठीक है, मेटाबोलाइज स्लोली एंड लॉन्गर हाफ लाइफ, लॉन्गर हाफ लाइफ उसकी इस वजह से होती है कि उसमें इंटायरो हेपेटिक रीसाइक्लिंग हो जाती है, ठीक है, इंटायरो हेपेटिक रीसाइक्लिंग की वजह से जो सिंथेटिक प्रोजेस्टिन हैव लॉन्गर हाफ लाइफ, ठीक है। अब व्हाट आर द क्लिनिकल यूजेस, ठीक है, वो मैंने पीछे बता ही चुकी हूँ,
फिर से यहाँ पे बता रही हूँ, ठीक है। अच्छा, लाइफ स्पैन ऑफ फीमेल, वही चीज जो मैं स्टूडेंट लेके चली थी। अच्छा, कॉन्ट्रासेप्टिव पर्पस के लिए नॉन टेस्टोस्टेरोन डेरिवेटिव, वी कैन गिव नॉन टेस्टोस्टेरोन डेरिवेटिव जी, ये मेटाबोलाइज बाय द लिवर ऑलरेडी, ठीक है। तो लिवर डिजीजेस वगैरह में हम उसको ले लेंगे, यानी कि फेज वन एंड फेज टू रिएक्शन दोनों वहीं से हो रहे हैं। फेज वन रिएक्शन इज रिडक्शन एंड फेज टू रिएक्शन इज कंजुगेशन रिएक्शन विद ग्लूकोनिक एसिड एंड सल्फेट, ठीक है। अच्छा, नॉन टेस्टोस्टेरोन डेरिवेटिव्स कैन बी यूज एज अ कॉन्ट्रासेप्टिव पर्पस के लिए, डिसफंक्शनल यूट्राइन ब्लीडिंग के लिए दे सकते हैं, एंडोमेट्रोसिस, एंडोमेट्रियल कार्सिनोमा और एंडोमेट्रियल हाइपोप्लासिया में भी हम दे सकते हैं। थ्रेटन अबॉर्शन वी कैन यूज इन थ्रेटन अबॉर्शन, इवन हम प्राइमरल एंड जो है, क्या प्राइमरल एंड जो ओल्डर कंपाउंड ऑफ नॉन टेस्टोस्टेरोन है, कैन बी यूज फॉर डिले ऑफ पीरियड, यानी कि सिक्रेटरी ट्रेजेस को वो मेंटेन रखता है एंड प्रिवेंट दी शेडिंग ऑफ एंडोमीडियम, ठीक है, प्रिवेंट दी शेडिंग ऑफ एंडोमीडियम। सो वो जो फिजियोलॉजिकल इफेक्ट मैंने बताया था, जो मेंटेनिंग ऑफ प्रेगनेंसी कर रहा था, तो पोस्टपोन करवा सकता है ये पीरियड्स को, यानी कि अगर कोई वेकेशन में जा रहा है या ज्यादा पे जा रहा है तो हम हाँ, उसमें आराम से प्राइमरी एंड दे सकते हैं, ठीक है। अच्छा, हार्मोनल रिप्लेसमेंट थेरेपी, बट हार्मोनल रिप्लेसमेंट थेरेपी हम एडजुवेंट थेरेपी देंगे, ठीक है, क्योंकि पोस्ट मेनोपॉजल जो सिम्टम्स हैं वो मोस्टली ड्यू टू एस्ट्रोजन लैकिंग की वजह से हो रहे हैं, ठीक है। एंडोमेट्रियल हाइपोप्लासिया वगैरह में और कार्सिनोमा में हम दे सकते हैं, ठीक है। ये चीज हो गई, ये चीज मैंने दोबारा यहाँ पे बता दी है कि हार्मोनल डेफिशिएंसी में भी दे सकते हैं, अगर हार्मोनल डेफिशिएंसी है, प्रोजेस्टेरोन की डेफिशिएंसी है, हार्मोनल रिप्लेसमेंट थेरेपी है, ठीक है, डिसफंक्शन यूटाइन ब्लीडिंग में, ट्रीटमेंट ऑफ डिसमेनोरिया, कॉन्ट्रासेप्शन के लिए दे सकते हैं, मैनेजमेंट ऑफ एंडोमेट्रोसिस। लेकिन नाउ डेज जो है मैनेजमेंट ऑफ एंडोमेट्रोसिस के लिए जो एंडोजेनिक ड्रग्स है ना, डेनाजोल, वो ज्यादा यूज होती है, ठीक है, जो एंडोजेनिक ड्रग्स होती है वो ज्यादा यूज होती है, बट ना बट प्रीवियसली जो है वो प्रोजेस्टेरोन बहुत यूज होती थी, सप्रेशन ऑफ पोस्टपार्टम लैक्टेशन वगैरह के लिए दे सकते हैं। इवन प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम्स है, अगर किसी पेशेंट में प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम है में भी हम दे सकते हैं। अच्छा, व्हाट आर द साइड इफेक्ट्स? साइड इफेक्ट्स मैं यहाँ पे सही बता देती हूँ कि नेचुरल जो प्रोजेस्टेरोन है, सोमोलेंस इफेक्ट्स है, फटीक होता है, ठीक है, सिंथेटिक में बिकॉज ऑफ एनाबॉलिक और एंडोजेनिक इफेक्ट्स की वजह से, ठीक है, बोथ एनाबॉलिक एंड एंडोजेनिक इफेक्ट्स की वजह से उसमें एक्नी के, हिर्सुटिज्म के, और हॉर्सनेस ऑफ वॉइस में, और जो फ्रंटल जो है मतलब एलोपेशिया के, मतलब पैची जो है एलोपेशिया के चांसेस हो सकते हैं, फ्लू रिटेंशन हो सकता है, ठीक है, एंजाइटी, डिप्रेशन एंड फ्लू रिटेंशन की वजह से वो एडिमा की तरफ भी जा सकता है, ठीक है। अच्छा, ये चीज समझ में आई? किसी ने कुछ पूछना है प्रोजेस्टेरोन के बारे में? ठीक है, अब एंटी प्रोजेस्टेंस जो एंटागोनाइज करेगा एंटी प्रोजेस्टेरोन एक्टिविटी को, दैट इज मेफीप्रोस्टोन। एंटी प्रोजेस्टेंट जो है, एंटी प्रोजेस्टेंस जो है, वो जो प्रोटोटाइप ड्रग है वो मेफीप्रोस्टोन, ठीक है। मेफीप्रोस्टोन इज नॉट 19 और स्टेरॉइड डेरिवेटिव्स है, एंड बिसाइड ऑफ एंटी प्रोजेस्टेरोन एक्टिविटीज में एंटी ग्लूकोकॉइड ग्लूकोकॉर्टिकॉइड एक्टिविटी भी होती है एंड एंटी एंड्रोजेनिक एक्टिविटी भी होती है, ठीक है। अच्छा, ये ओरली एक्टिव एक्टिव होता है, मेटाबोलाइज्ड बाय लिवर एंड एक्सक्रीटेड बाय द यूरिन, सिंपल। एंड बेसाइड ऑफ प्रोजेस्टेरोन रिसेप्टर ब्लॉकिंग इफेक्ट्स जो है, इसमें एंटी एंड्रोजेनिक एंड एंटी ग्लूकोकॉइड एक्टिविटी भी होती है, सो इट कैन बी गिवन एज अ पेलेटिव थेरेपी फॉर ट्रीटमेंट ऑफ कुशिंग सिंड्रोम, यानी कि अगर ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स लेवल विल बी इंक्रीजेस तो हम एंटी ग्लू अगर ग्लूकोकॉर्ट्स नहीं है तो हम उसमें ये भी मेफीप्रोजेस्टेरोन भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, प्रोस्टॉन जो है रिसेप्टर्स ब्लॉक हो गए बाय गिविंग मेफीप्रोस्टॉन, तो प्रोस्टॉन का फंक्शन क्या था? मेंटेनिंग द प्रेगनेंसी। सो मेफीप्रोस्टॉन का जस्ट ऑपोजिट होगा कि ये अबॉर्शन करवाएगा, इंड्यूसेस द अबॉर्शन, ठीक है, इंड्यूसेस द अबॉर्शन। और इवन जो है ये जो जाइगोट अगर बन भी चुका है तो उसको इम्प्लांटेशन भी नहीं होने देता, ठीक है। अच्छा, क्योंकि ये जो प्रोजेस्टेरोन सपोर्ट टूवर्ड्स दी एंडोमीट्रियम थी ना, जिसकी वजह से वो प्रिवेंट दी प्रोजेस्टेरोन प्रिवेंटिंग दी एंडोमीट्रियल शेडिंग, तो एंडोमीट्रियम जो वो सपोर्ट थी प्रोजेस्टेरोन की विल बी शट डाउन बाय गिविंग मेफीप्रोजेस्टेरोन,
तो एंडोमेट्रियम शेडिंग अगर, तो टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी हो जाएगी, इवन यूट्राइन कॉन्डक्शन होगी, तो जिसकी वजह से जो जो आपके पास जो डिटैच जायगोट था या कंसेप्शन प्रोडक्ट था वो भी हमारा निकल जाएगा, क्योंकि प्रोजेस्टेरॉन जो है वो यूट्राइन कॉन्डक्शन को भी इनहिबिट करवाता है. सो बाय गिविंग मेफेप्रोजेस्टेरॉन, प्रोजेस्टेरॉन रिसेप्टर्स विल बी ब्लॉक, ठीक है, तो हमारे पास एंडोमेट्रियम शेडिंग होगी एंड यूट्राइन कॉन्डक्शन, ठीक है. अच्छा, इसके अलावा डिक्रीज प्रोजेस्टेरॉन लेवल्स होंगे तो क्या होगा, सॉफ्टन सर्विक्स होगा. सॉफ्टन सर्विक्स होगा तो हमारे पास जो आपके पास जो फेवरेबल कंडीशन होगी फॉर एबॉर्शन की, रैपनिंग ऑफ सर्वाइकल, ठीक है. अगर हमने बिफोर सर्जरी भी अगर हमने प्लान करवानी है, अगर मिस अबॉर्शन हो चुका है किसी पेशेंट्स का और हमने इवन सर्जरी भी प्लान करवानी है, मेडिकली उसे टीच भी नहीं करना, तो हम फॉर सर्वाइकल, फॉर द पर्पस ऑफ सर्वाइकल रैपनिंग यानी सॉफ्टनिंग के लिए भी हम दे सकते हैं, ठीक है. इवन लेबर है, ठीक है, और लेबर इंडक्शन के लिए भी हम पेशेंट्स पे दे सकते हैं. जैसे अगर इंट्रायूटराइन डेथ है फीटस की, तो अगर हमने उनको इंड्यूस करवाना है लेबर, तो लेबर इंडक्शन के लिए भी हम उनको दे सकते हैं. कुशिंग सिंड्रोम फॉर यूज फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ कुशिंग सिंड्रोम बिकॉज ऑफ इट्स जो एंटी ग्लूकोकॉर्टिकॉइड एक्टिविटी, ठीक है. टर्मिनेशन ऑफ अर्ली प्रेगनेंसी में भी दे सकते हैं, और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि ये पोस्ट क्वाइटल कॉन्ट्रासेप्टिव एज अ सिंगल डोज हम इसे यूज कर सकते हैं. जब आपने कॉन्ट्रासेप्टिव पढ़े होंगे तो पोस्ट क्वाइटल आपने कॉन्ट्रासेप्टिव इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव से पढ़े होंगे, जिसमें लियोनिजेस्ट्रॉल विच इज नॉन टेस्टोस्टेरॉन डेरिवेटिव जो है वो हम विद इन 72 आवर्स यूज करते हैं, बट आफ्टर 12 आवर्स उसकी डोज रिपीट करनी होती है. बट मेफेप्रोस्टॉल अगर विद इन 24 आवर्स हमने दे दिया तो उसकी सिंगल डोज इज सफिशियंट फॉर कॉन्ट्रासेप्टिव पर्पज के लिए, ठीक है. अच्छा, इसके अलावा सॉफ्टनिंग ऑफ सर्विक्स होगा, सो डायलेट सर्विक्स करेगा तो सर्जिकल बिफोर सर्जिकल एबॉर्शन है लेबर इंडक्शन के लिए हम दे सकते हैं, ठीक है. अच्छा, इसके अलावा प्रोजेस्टेरॉन डिपेंडेंट ब्रेन न्यूप्लाज्म जैसे एस्ट्रोसाइटोमा, ठीक है, एस्ट्रोसाइटोमा का नाम सुना है आपने, ख्याल से पैथोलॉजी में पढ़ा होगा बेटा. तो एस्ट्रोसाइटोमा में क्या होता है कि एस्ट्रोसाइट्स का ट्यूमर है ब्रेन, उसमें क्या होता है कि प्रोजेस्टेरॉन जो है उसमें पीआर रिसेप्टर्स होते हैं, प्रोजेस्टेरॉन रिसेप्टर्स होते हैं, और प्रोजेस्टेरॉन की ऑन इन रिस्पॉन्स टू प्रोजेस्टेरॉन जो है एस्ट्रोसाइटोमा साइज विल बी इंक्रीजेस, ठीक है. तो हम मेफीप्रोजेस्टेरॉन उन केसेस पे दे सकते हैं जिसमें एस्ट्रोसाइटोमा में पीआर रिसेप्टर्स यानी कि प्रोजेस्टेरॉन रिसेप्टर्स एक्सप्रेस होते हैं, उन केसेस में भी दे सकते हैं. इवन जो ब्रेस्ट कार्सिनोमा भी है वो भी उसमें भी ब्रेस्ट कार्सिनोमा आल्सो हैव आइदर इस्ट्रोजन रिसेप्टर्स पॉजिटिव और आइदर प्रोजेस्टेरॉन रिसेप्टर पॉजिटिव, उनमें भी हम एंटी प्रोजेस्टेरॉन दे सकते हैं, है. ये चीज समझ में आई बेटा? अच्छा, अगर हमने मेडिकल लीगली एबॉर्शन के लिए हम दे रहे हैं और हमने मेफीप्रोस्टोन दिया तो एबॉर्शन फेलियर भी हो सकता है, प्रोलॉन्ग ब्लीडिंग आफ्टर इवन आफ्टर हमने एक्सपल्जन ऑफ कंसेप्शन प्रोडक्ट जो है वो प्रोलॉन्ग ब्लीडिंग करवा सकते हैं, एब्डोमिनल क्रैम्प्स करवा सकते हैं बिकॉज ऑफ यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन की वजह से, वॉमिटिंग, डायरिया एंड एनोरेक्सिया इसका साइड इफेक्ट्स है, ठीक है. ड्रग इंटरेक्शन वही जो एंजाइम इनहिबिटर्स, क्योंकि लिवर से मेटाबोलाइज हो रहा है तो वही एंजाइम इंड्यूसर और इनहिबिटर्स जो है वो इसके इफेक्ट्स को करवा सकते हैं इंटरफेयर, ठीक है. किसी ने आप कुछ पूछना है तो मुझसे पूछ सकते हैं, कि मैं थोड़े से 3-4 मिसकूल्स है वो आप लोगों से पूछ लेती हूँ, किसी ने अगर कुछ पूछना है तो मुझसे पूछ सकता है. ठीक है, आप इसका क्या आंसर है, इन विच ऑफ द फॉलोइंग कंडीशन प्रोजेस्टेरॉन इज यूज अलोन विदाउट कंबाइनिंग विद एस्ट्रोजेंस, ठीक है, विदाउट कंबाइनिंग विद एस्ट्रोजेंस. तो हमारे पास एस्ट्रोजेंस जो है वो यूट्राइन प्रोटेक्शन करवा रहा था, डिसफंक्शन यूट्राइन ब्लीडिंग में भी यूज हो रहा था और हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी के लिए यूज हो रहा था, तो एज अ सोल एजेंट हम प्रोजेस्टेरॉन कैन बी यूज द ट्रीटमेंट ऑफ थ्रेटेड अबॉर्शन. वेरी गुड, ठीक है. अब दूसरी चीज है, नेक्स्ट है, मेफीप्रोस्टोन इज अ एंटी प्रोजेस्टिन, ये जो है C1 लेवल है, बट इसका बहुत बड़ा बीजी कुछ था, उसमें पूरा केस था, मतलब
आपके पास मेडिकल पर्पस के लिए बॉशन के पास साथ आई है, और आपने आपने उसमें मीजोप्रिस्टोल के साथ मेफीप्रिस्टोल दिया है, तो व्हाट इज मेफीप्रिस्टोन? तो ये मेफीप्रिस्टोन इज अ विच ऑफ द फॉलोइंग ड्रग जो है वो है इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन? तो ये एंटी प्रोजेस्टेंस है, ठीक है? तो सिंपल आपने कीवर्ड देखना है, ठीक है? उसमें C3 लेवल का था, और इसको मैंने जस्ट उसको ना कम करने के लिए, इस वजह से मैंने सिर्फ एक जो सिंपल जो आपके काम का है वो मैंने यहाँ पे डाल दिया। अच्छा, जैसे हमारे पास बेस्ट फिटिंग वुमन वाज टेकन ओरल कैंपस आफ्टर फ्यू मंथ्स, यू नोटिस सम हेयर ग्रोथ ऑन द हर फेस एंड एक्ने, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग डज वुड कॉज हर सिम्टम्स? ठीक है, तो कोई मुझसे पूछा था ना क्लासिफिकेशन याद करनी है, यानी क्लासिफिकेशन जाहिर सी बात है याद करनी है। क्लासिफिकेशन एक दफा मैं फिर लाती हूँ, ठीक है? नॉर इथेंड्रॉन है, नॉर जेस्टिमेट है, डेसोजेस्ट्रेल है, ठीक है? इसको अगर आपने किसी ने क्लासिफिकेशन सही तरीके से देखी होगी तो ये बीसी को भी मुझे बता देगा। इसका क्या आंसर होगा बेटा? बुशरा मुश्तबा क्या होगा इसका नाम? इसका आंसर क्या होगा? ए, नॉन इथेंड्रॉन। वेरी गुड वेरी गुड अनुषा, वेरी गुड, ये ए ही है, ठीक है? तो इस वजह से अगर अगर आपको क्लासिफिकेशन याद होगी तो आप ये वाला बीसीक्यूज भी अटेम्प्ट फॉरन कर लोगे, और ये वाला भी कर लोगे, ठीक है? विच ऑफ द फॉलोइंग सिंथेटिक प्रोजेस्टेरोन डिवाइड फ्रॉम, यानी कि लैक ऑफ एनी सिस्टमिक एंडोजेनिक साइड इफेक्ट? तो मैंने बताया था प्रोजेस्टेरोन एनालॉग एंड, और जो जो हमारे पास जो आपके पास जो ओल्डर नॉर जेस्टिमेट नॉर टेस्टोस्टेरोन डेरिवेटिव्स हैं उनमें आपके पास होता है एंड्रोजेनिक इफेक्ट्स ना, तो ये दोनों बीसीक्यूज है, मिलते जुलते हैं। एक पे एंड्रोजेनिक पूछा है एक्टिविटी किसमें होती है और एक पे किसमें नहीं होती, ठीक है? तो क्लासिफिकेशन अगर हमारे पास कुछ ही नाम जो है ना वो टिप में होंगे तो हमें ये आ जाएगा। अच्छा, अब हमारे पास जो विच ऑफ द फॉलोइंग कैन एक्ट एज अ सिंगल डोज पोस्ट कोइटल कॉन्ट्रासेप्टिव, ये भी बहुत आसान है, मैं अभी बता चुकी हूँ, ठीक है? सिंगल डोज, अगर यहाँ पे मैं लेवोनोर्जेस्ट्रॉल भी लिखती तो आपने उसको चूज नहीं करना था, वो भी इमरजेंसी और पोस्ट कोइटल कॉन्ट्रासेप्टिव के लिए यूज होती है, बट हम उसको सिलेक्ट नहीं करेंगे क्योंकि वो एज अ सिंगल डोज यूज नहीं होती। हमें वी शुड रिपीटेड द डोज ऑफ लेवोनोर्जेस्ट्रॉल आफ्टर 12 आवर, ठीक है? After 12 आवर वी शुड रिपीटेड द डोज ऑफ लेवोनोर्जेस्ट्रॉल, बट मेफीप्रिस्टोल इज सिंगल डोज इज इनफ, ठीक है? अच्छा, आगे तो मैंने शायद बीस कुछ और नहीं डाले, अच्छा डाले हैं। अच्छा, मेफीप्रिस्टोन हैविंग फॉलोइंग एक्टिविटीज क्या होता है? अच्छा, एंटीप्रिस्टोन एंड वीक एंटी नहीं है, एंडोजेनिक इफेक्ट है, पोटेंट एंटीप्रिस्टोन और वीक एंटी ग्लूकोकॉइड एक्टिविटी है, पोटेंट एंटी एस्ट्रोजेनिक एंड वीक एंटी प्रोजेस्टेरोन एक्टिविटी है, पोटेंट एंटी एस्ट्रोजेनिक एंड वीक, इसमें बी है। वेरी गुड वेरी गुड बच्चा, मुझे लग रहा था इसमें बच्चे कंफ्यूज होंगे जब भी मैं इसको एंटीजेनिक और एंटी एंड्रोजेनिक और एस्ट्रोजेनिक इफेक्ट। वेरी गुड बेटा, वेरी वेरी गुड, ठीक है? और शताले नहीं मैंने, ठीक है? तो वही जो बीसीयू होते हैं ना वो एक मतलब ना सिंपल ना, उसका कीवर्ड आपको पता होंगे ना, जैसे ये वाला बीसीक्यू C3 लेवल्स पे है तो उस पर बिल्कुल भी बच्चा कंफ्यूज नहीं होना है। ये चीज आपको C3 लेवल्स में आ सकता है, ठीक है? ये चीज, ये तो C2 लेवल है, ये भी आ सकता है C3 में, ये भी C3 में आ सकता है, ठीक है? मतलब इसको अगर हमें केस डाल दू और बोल दिया जाए कि इसको क्या दी जा रही है जिसपे एंड्रोजेनिक साइड इफेक्ट नहीं है, ठीक है, हम उसमें डाल सकते हैं। अच्छा, और कुछ पूछना है बच्चा? कुछ पूछना है तो पूछ सकते हो। चलो अब मैं अच्छा देख लूं। जी बेटा, एंजियोजेनिक एंटी एंजियोजेनिक है ना मेरा बच्चा, मैं ये वाला बेसिक उस पर फिर से लाती हूँ। ये तो वीक एंडोजेनिक मैंने लिखा हुआ है ना, एंटी एंजियोजेनिक है ना, ठीक है बेटा? वो छोटे छोटे जो एंटी एंड्रो वाला जो चीज है ना वो कंफ्यूज हो गया ना, फिर आप कर सकते हो, क्या कर सकते हो, उसको कंफ्यूज कर सकते हो, ठीक है? तो ये छोटी छोटी मिस्टेक्स है ना आपके जो नंबर को वो कर देते हैं, ठीक है? क्योंकि ये तो बहुत नंबर गेनिंग जो है ना, ये तो बीसी के उसमें ज्यादातर आते हैं, वो बहुत नंबर आप गेन कर सकते हो, ठीक?
सही है। और तो कुछ नहीं पूछना बच्चा। जी बेटा, वो मतलब वो कंबाइन, आपने जब अपॉल्ट सब्जेक्ट पर्पस के लिए देखा होगा तो उसमें आपने लेक्चर देखा होगा तो उसमें इस्ट्रोजेनिक अगर कंबाइन लेगा तो इस्ट्रोजेनिक साइड इफेक्ट्स होता है एंड प्रोजेस्टेरोन साइड इफेक्ट्स होते हैं ना। तो आप अगर इस्ट्रोजेनिक साइड इफेक्ट ज्यादा आ रहे हैं तो आप उसको डोज ऐसी फॉर्मुलेशन दें जिसपे इस्ट्रोजेनिक जो है वो कम हो, मतलब इस्ट्रोजेन लेवल्स कम हो। जैसे अगर इस्ट्रोजेनिक साइड इफेक्ट ज्यादा है तो हमारे पास प्रोजेस्टेरोन ओनली अवेलेबल भी है, प्रोजेस्टेरोन है ओनली। जैसे इम्प्लांट्स है, लिवर नोजेस्ट्रॉल के भी इम्प्लांट है, नॉर्ड प्लांट्स है, ठीक है, इंटरयूटाइन डिवाइसेस भी हमारे पास आ रही है। तो वो भी अगर हम सिर्फ ओरल पर्पज, ओरल कॉन्सेप्ट में ही वो स्टिक रहना चाह रही है पेशेंट्स, या क्लाइंट, पेशेंट तो नहीं कहते उन पेशेंट को, तो अगर क्लाइंट जो है वो ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पे स्टिक रहना चाहिए तो हमने डॉक्टर की वो रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपने साइड इफेक्ट्स को करना है कि वो आइदर इस्ट्रोजेनिक साइड इफेक्ट्स है या प्रोजेस्टेरोन की वजह से साइड इफेक्ट्स है। तो उसको आपने खुद ही, अगर प्रोजेस्टेरोन की वजह से साइड इफेक्ट्स है तो प्रोजेस्टेरोन के लेवल्स को डिक्रीज करवा के ऐसी डोज फॉर्मुलेशन हम देंगे जिसमें प्रोजेस्टेरोन लेवल्स कम हो। ठीक है, वैसे जो मोस्टली ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स जो होती हैं उसमें इस्ट्रोजेनिक साइड इफेक्ट्स पेशेंट ज्यादा कंप्लेन करती है, यानी क्लाइंट जो है वो इस्ट्रोजेनिक साइड इफेक्ट्स को ज्यादा कंप्लेन करती है। ठीक है, और कुछ पूछना है बच्चा? ठीक है, और कुछ नहीं पूछना। ठीक है, थैंक यू बच्चा।